दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर सतपाल सिंह। हमारे इस YouTube चैनल डॉक्टर हेल्थ एडवाइस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक ऐसे नुस्खे के बारे में जिससे कि आपका बहरापन, चाहे आप कितने समय से ही आपको कान में साएं साएं की आवाज़ आती है, आपको कम सुनाई देता है या फिर कुछ भी सुनाई नहीं देता होगा, तो कैसा भी बहरापन होगा, दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताने जा रहा हूं। बिल्कुल सिंपल, सरल और इतना सस्ता सा नुस्खा आपको बता रहा हूं। दोस्तों बनाने में भी बड़ा आसान है और बिल्कुल सस्ता है और प्रयोग करना भी बड़ा आसान है। और रिजल्ट की अगर बात करें 100% आपको रिजल्ट मिलेंगे। आपने अगर बहरेपन के कारण अगर कान में सुनने के लिए मशीन भी अगर लगा रखी है तो वो मशीन भी आपकी उतर जाएगी। कुछ दिन आपको लगातार प्रयोग करना है और दोस्तों देखते ही देखते आपको जो कान में साएं साएं की आवाज़ अगर आती होगी या फिर आपको कम सुनाई देता होगा या आपको कुछ भी सुनाई नहीं देता होगा, यानी बहरेपन की अगर समस्या होगी तो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। सिर्फ आपने इसकी 2-2 बूंद डालनी है और आपकी समस्या जड़ से ख़त्म। तो दोस्तों बहरेपन के ऊपर ये जो नुस्खा है बहुत आजमाया हुआ नुस्खा है, बहुत बार का प्रयोग किया हुआ नुस्खा है। दोस्तों आप इसका ज़रूर प्रयोग कीजिएगा क्योंकि इसके रिजल्ट आपको बहुत फैंटास्टिक, इसके 100% आपको रिजल्ट मिलेंगे। चलिए बात करते हैं कि ये नुस्खा आप किस तरीके से तैयार करेंगे। दोस्तों ये एक प्रकार का आपने तेल तैयार करना है। तो तेल तैयार करने के लिए इसमें आपको 2 चीज़ों का इस्तेमाल करना है। पहली जो चीज़ है उसका नाम है हींग और दूसरी चीज़ है उसका नाम है तिल का तेल। तो अब इसको आपने बनाना किस प्रकार से है। हींग आपने बिल्कुल प्योर हींग लेनी है आपने। दूसरी चीज़ आपने लेनी है तिल का तेल। तिल का तेल भी आपने बिल्कुल खालिश तिल का तेल लेना है, बिल्कुल भी इम्प्योर नहीं होना चाहिए, प्योर आपने लेना है एकदम तिल का तेल। चाहे आप पंसारी से लीजिए या फिर आप तिल का तेल कहीं से भी आप लेंगे तो वो बिल्कुल ही आपने बोल के कह के लेना है कि हमें बिल्कुल ही एकदम प्योर तिल का तेल चाहिए। अब बात करते हैं कि ये कितनी कितनी मात्रा में आपने लेना है। तिल का तेल आपने लेना है 50 ग्राम, या आपने जितना भी बनाना होगा आप कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं, आप अपने अनुसार इसको कर लीजिएगा। तिल का तेल आपने 50 ग्राम लेना है, हींग आपने लेना है 10 ग्राम। तो आप क्या कीजिएगा कि तिल के तेल में ये हींग डालकर हल्की आंच पर इसको पकाने के लिए रख देना है। जब ये आहिस्ता आहिस्ता जब हींग जो है ये लाल हो जाएगा, जब ये हींग लाल हो जाए तब आपने इसको उतार लेना है। कपड़ छान करके इसका तेल को आपने अलग कर लेना है और इस तेल को आप किसी भी शीशी में आप रख लीजिए। इसको टाइट ढक्कन वाली शीशी में रख के आप इसको बंद कर लीजिएगा। अब आपने इसको 2 बूंद सुबह और 2 बूंद शाम को आपने दिन में 2 बार इसकी 2-2 ड्रॉप आपने डालनी है। और दोस्तों देखते ही देखते 1 महीना आपने इसका लगातार प्रयोग करना है। 1 महीने में ही आपकी जो बहरेपन की प्रॉब्लम है, साएं साएं की जो प्रॉब्लम है, जो आपको कम सुनाई देने की प्रॉब्लम है, कैसी भी समस्या है दोस्तों बहरेपन की, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और साथ ही साथ जो आपका जो कान का जो अंदर की जितनी भी इन्फेक्शन है वो ठीक हो जाएगी। कान की जो नर्व है अगर वो अंदर से कमज़ोर हो गई हैं वो आपकी ठीक हो जाएंगी। अगर आपको लगता है कि 1 महीने में आपको पूरा अच्छी तरह सुनाई नहीं दे रहा है तब आप इसको 1.5-2 महीना भी डाल सकते हैं, इसका कोई भी नुकसान नहीं है। इसके हमने बहुत से पेशेंट्स पे रिजल्ट लिए हैं। ये जो तेल है ये कोई मामूली तेल नहीं है। देखने में लग रही हैं आपको कि ये मामूली चीज़ें हैं, लेकिन इसके जो रिजल्ट हैं आपको 100% मिलेंगे। आपको अगर ये ऐसी प्रॉब्लम है, आपको कान से कम सुनाई दे रहा है, बहरेपन की प्रॉब्लम है या फिर साएं साएं की आवाज़ें आपको सुनाई देती हैं, तो इसका आप प्रयोग जरूर कीजिएगा। कितने ही लोग हैं जिनकी मशीन इससे उतर गई है, कितने ही लोग हैं जिनकी जो बहरेपन की समस्या है वो जड़ से इस फार्मूले से खत्म हो गई है। दोस्तों अगर आपको ये प्रॉब्लम है तो आप भी इसका जरूर प्रयोग कीजिएगा और लाभ उठाइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।